मैं हूँ असली मिस्टर बीस्ट। क्या तुम अब बता सकते हो? मैं यहाँ हूँ। देखते हैं रैंडम लोग मुझे ढूंढ पाते हैं या नहीं। है ना, तुम्हारे पास 10 सेकंड है असली मिस्टर बीस्ट को ढूंढने के लिए। अगर तुमने ढूंढ लिया तो तुम 10,000 जीतोगी। ओके, तो फिर ठीक है। चलो। ओह माय गॉश, ओह नहीं, रुको। 10 नहीं, 15 नहीं, ओह माय गॉड, ओह। सोच समझ कर चुनना। पता चला, क्या ये 12 है? सच में? तुमने सही गेस किया।